ये देखिए दोस्तों, हमने लगा लिया है, इसको हम ठोकेंगे। इस तरह से ठोकिए इसको। ये बैठ गया, देखिए दोस्तों, इसमें बैठ गया बेरिंग इस तरह से। दूसरे वाले में लगाएंगे हम 6201 का बेरिंग। ये देखिए दोस्तों, ज़रा सा ग्रीस लेते हैं, इसको इस तरह से साइड से लगाते हैं ताकि इजीली अंदर बैठ सके। ये देखिए दोस्तों, हमने लगा लिया। इसको भी हम इस रबर वाली हथौड़ी की सहायता से ठोकेंगे इसको। देखिए दोस्तों, बिल्कुल आसानी से गया। इस तरह से इसका बेरिंग चेंज करता है सीलिंग फैन का। ओके दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों।